आप सबको 14 अगस्त मुबारक हो। सबको आजादी मुबारक हो। 14 अगस्त मुबारक हो। ये बोल नहीं सकता बेचारा अभी छोटा है ना। आज ये देखिए बारिश हो रही है और मेरी लुक मैं आपको अभी बाद में दिखाऊंगा। ये हमारा झंडा है गाइस। ये देखिए 14 अगस्त की सुबह है और बारिश हो रही है। बारिश तो होना तो हर 14 अगस्त को बारिश तो होती है।
ये सबसे अच्छे मुझे लगे, लेकिन ये काटते भी हैं। और ये भी अच्छा लगा, लेकिन ये कितने का? 1 लाख का। 25 है, ये भी 25 है। 25 सबसे प्यारा लगता है। और ये कॉकटेल, लेकिन कॉकटेल मारे ना तो बहुत अच्छा लगता है। ये क्या हो रहा है? और ये पता नहीं कितने का। अभी हम कोई नहीं है तो मैं ब्लॉग बना सकता हूँ, तो वरना वो मना कर देती। और ये 1 लाख का है। ये भी वो कुछ खा रहा है, खाना खरीद रहे हैं। ये भुट्टे पड़े हैं। नहीं, अभी हम घूमने आए हुए थे सारे, अब रात को भी आएंगे। फातिमा हेलो कर दो, हमजा हेलो कर दो, मिनाल हेलो कर दो, ईमान हेलो कर दो। सारे घूम रहे हैं। और ये पापड़ खा रही है, पापड़ खा रही है। तुम्हारी मम्मा को बताऊंगा कि पापड़ खा रही हो। हसन तुम क्या खा रहे हो? शाम खा रहे हो, शाम। और ये गाड़ी पे हमारे ये 100 रुपीज का दिया जो मैंने दिखाया था आपको, इनको बेचा मैंने। अभी मैंने आपको दिखाई थी लाहौर की ब्यूटी, बताया कमेंट में कि वो कैसी ब्यूटी थी। हसन ट्रेन देख के कैसा लग रहा है? पहले